गुड इवनिंग स्टूडेंट, कैसे हो आप सब बेटा। आई होप यू ऑल आर गुड। सभी अपना ध्यान रखेंगे बेटा। विंटर काफ़ी हो रही है तो सभी फुल स्लीव्स कपड़े पहनिए, स्वेटर पहनिए, ठीक है। सब अपना ध्यान रखेंगे सेहत का। और सभी बच्चों को डेली बेटा अपनी नोटबुक चेक करवानी है, ठीक है। मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ आपको एक बार कि डेली अपनी डायरी और नोटबुक आप स्कूल में चेक कर लेंगे, ठीक है। चलो बेटा, आज की डेट देखो। टुडे डेट इज, व्हाट इज द डेट टुडे? टुडे डेट इज 27/11/2020 and date Friday, FRIDAY। क्या बना बेटा? फ्राइडे। आपका आज का सब्जेक्ट है बेटा इंग्लिश, और इंग्लिश में आपका टॉपिक है साउंड ऑफ डबल ओ। आपने प्रीवियस क्लास में डबल ई साउंड वर्ड्स करे थे ना बेटा, तो आज हम न्यू टॉपिक कर रहे हैं साउंड ऑफ डबल ओ। डबल ओ क्या होता है बेटा? जिसमें डबल ओ, दो बार ओ डबल ओ की साउंड सुनाई देगी, वो वाले आज हम वर्ड्स करेंगे। सभी बच्चों को समझ में आ गया? तो लुक एट द ब्लैक बोर्ड एंड लिसन केयरफुली बेटा। जिन वर्ड में डबल ओ की साउंड आपको सुनाई देगी, आज हम वो वर्ड्स करेंगे, ठीक है। पिक्चर्स देखिए ध्यान से। कोई पिक्चर नहीं समझ में आ रही, मैं समझा भी रही हूँ, तो आराम से ध्यान से देखिए, ठीक है, वीडियो को ब्लैक बोर्ड में। चलो बेटा, ये क्या है? इसमें मून और स्टार को दिखाया गया, तो मून, इसमें डबल ओ की साउंड किसमें सुनाई देगी आपको? मून। तो मून की स्पेलिंग क्या होती है बेटा? MOON। मून। MOON क्या होता है बेटा? MOON। मून। ये क्या है बच्चों? मून। नेक्स्ट वन इज, ये क्या है बेटा? वूल। वूल हमें कहां से मिलती है? डबल ई में उसका नाम है, डबल ई में बेटा वूल कहां से मिलती है? तो इसमें मैंने डबल ई में आपको बताया था, डबल ई साउंड में। तो वूल हमें किससे मिलती है? शिप से, ठीक है, शीप से। तो वूल की स्पेलिंग क्या है? WOOL। वूल। वूल मतलब क्या होता है बेटा? ऊन। WOOL। वूल। वूल मतलब ऊन। सभी बच्चों को समझ में आ गया? नेक्स्ट ये क्या बनाया बेटा? ये बनाया है पूल। सभी को समझ में आ रहा है ये क्या है? पूल। POOL। पूल, ठीक है बेटा। पूल। पूल में क्या होता है? तालाब भी बोलते हैं, पाउंड भी बोलते हैं, पूल भी कहते हैं। और पूल बेटा वो भी होता है जिसमें आप लोग भी स्विमिंग वगैरह करते हैं, उसको भी हम पूल बोलते हैं ना बेटा। नेक्स्ट वन इज, क्या बनाया है मैम ने आपके लिए? सभी बच्चे ध्यान से देखिए, मैम ने ये क्या ड्रॉ किया है? मैम ने स्पून। क्या ड्रॉ किया बच्चों? स्पून। तो रीड कीजिए, SPOON। स्पून। स्पून मतलब चम्मच। स्पून मतलब क्या होता है बच्चों? स्पून मतलब चम्मच। सभी बच्चों को समझ में आ गया? नेक्स्ट वन देखिए, आपको ये ट्री बनाया और उसमें मैम ने आपसे नीचे की जैसे जड़ों को हम क्या बोलते हैं बेटा? रूट। और इन सब में कॉमन क्या चीज मिल रही है आपको? डबल ओ। ये सभी वर्ड्स किसके हैं बेटा? डबल ओ साउंड के हैं। सभी बच्चों को समझ में आ गया? तो ये क्या है बेटा? रूट। ROOT। रूट। नेक्स्ट वन देखो, ये मैम ने प्लेट थाली और उसमें ये क्या रखा है? फूड। फूड मतलब खाना बेटा। ड्राइंग से मैम की समझ में नहीं आ रहा होगा, मुझे पता आप इससे भी अच्छी बना सकते हो, लेकिन मैं आपको समझा रही हूँ तो उसे समझिए, ठीक है। तो ये प्लेट है और प्लेट में ये क्या रखा है? खाना। तो ये क्या है? फूड। फूड की स्पेलिंग FOOD। क्या बना बेटा? FOOD। फूड। FOOD। फूड। ये क्या है बेटा? उस दिन मैंने आपको बताया था लॉग, वो साउंड वर्ड्स, लकड़ी के गट्ठर। तो ये क्या है? वुड है। क्या है? वुड। वुड मतलब क्या होता है बेटा? लकड़ी। बच्चों को समझ में आ रहा है बेटा? वुड। तो वहां पे आप क्या लिखेंगे? वुड। वुड मतलब लकड़ी। तो पढ़ो
डबल ओ के बुक, बी डबल ओ के क्या होता है बेटा बुक। तो ये सभी क्या है ए साउंड वर्ड्स हैं, ये सभी क्या है बेटा ये सभी डबल ओ साउंड वर्ड्स हैं, डबल ओ सभी में देखो डबल ओ की आवाज आपको सुनाई दे रही है। पढ़ो एम डबल ओ एन मून, डब्ल्यू डबल ओ एल वूल, पी ओ कुछ बच्चे ऐसे ही बोलते हैं, दो होते हैं तो उनका बोलते हैं डबल ओ एल पूल, एस पी डबल ओ एन स्पून, आर डबल ओ टी रूट, एफ डबल ओ डी फूड, डब्ल्यू डबल ओ डी वुड, बी डबल ओ के बुक, मून मून मतलब चांद, वूल वूल मतलब ऊन, पूल पूल मतलब तालाब, और जिसमें आप नहाते हैं उसे भी आप पूल कहते हैं, ठीक है। जिसमें कमल का उसको हम पूल कहते हैं ना, जिसमें कमल का फूल वगैरह खिलता है पूरा कीचड़ में, तो उसको हम क्या कहते हैं पूल। नेक्स्ट स्पून, रूट स्पून मतलब चम्मच, स्पून मतलब क्या होता है बेटा चम्मच, रूट रूट मतलब जड़ें, पेड़ की जड़ों है ना, तो रूट, फूड फूड मतलब खाना, वुड वुड मतलब लकड़ी, बुक बुक मतलब किताब। तो स्टूडेंट दिस इज योर क्लास वर्क, या सभी बच्चों का क्या है बेटा CW है, CW मतलब क्लास वर्क। नाउ ओपन योर डायरी एंड नोट डाउन टुडे होमवर्क। सभी बच्चे आज का होमवर्क नोट करेंगे। चलिए सभी बच्चे डायरी ओपन कीजिए, करिए बेटा डायरी ओपन। आज की डेट डालो 27/11/2020, आज की डेट डालो बेटा डायरी में। आज की डेट डालिए बेटा। अब इंग्लिश में होमवर्क लिखिए सभी बच्चे। साउंड ऑफ डबल ओ, साउंड ऑफ डबल ओ राइट एंड लर्न। आप सभी बच्चों को साउंड ऑफ डबल ओ राइट राइट मतलब लिखना भी है और लर्न भी करना है। सभी बच्चे 2 पेजेस वर्क करेंगे, 1 पेज फॉर क्लास वर्क एंड 1 पेज फॉर योर होमवर्क, और अपनी डायरी और नोटबुक चेक करवाएंगे। होमवर्क आपका डायरी में ही होना चाहिए। पढ़ो बेटा, एम डबल ओ एन मून, डब्ल्यू डबल ओ एल वूल, पी डबल ओ एल पूल, एस पी डबल ओ एन स्पून। नेक्स्ट पढ़ो, आर डबल ओ टी रूट, एफ डबल ओ डी फूड, डब्ल्यू डबल ओ डी वुड, बी डबल ओ के बुक, मून वूल पूल स्पून रूट फूड वुड बुक। तो सभी बच्चों को बेटा डबल ओ साउंड वर्ड्स लर्न होने चाहिए, और सभी बच्चे नीट एंड क्लीन वर्क करेंगे अपनी नोटबुक में, और नेक्स्ट डे मैम से अपनी नोटबुक और डायरी चेक करवाएंगे। ओके स्टूडेंट, दैट्स ऑल फॉर टुडे। अगर किसी बच्चे को कोई भी डाउट है वो मैम से पूछ सकता है। ओके स्टूडेंट।